दोस्तों अगर बात करें 5 सबसे बेहतरीन आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में, तो मेरे हिसाब से नंबर 1 पे मैं बोलूँगा हनी टच सिरप। डाबर इंडिया लिमिटेड द्वारा इसे बनाया जाता है। फिर मैं बोलूँगा तुलसी सिरप, यह राइनो रिसर्च प्रोडक्ट्स कंपनी द्वारा बनाया जाता है। दोस्तों तुलसी की पेडियाट्रिक सिरप भी अवेलेबल है। नंबर 3 पे मैं बोलूँगा हिमालय की तुलसी सिरप। दोस्तों इसकी टेबलेट भी अवेलेबल होता है। फिर आता है झंडू की कफ सिरप। लास्ट में मैं बोलूँगा वसा कफ सिरप, यह संधू फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।